संडे मॉर्निंग घर में बनी थी आलू पूरी, जिसमें से आलू तो खत्म हो गए लेकिन पूरी का आटा बहुत ज्यादा बच गया। तो सोचा क्या बनाया जाए, तो नेक्स्ट डे हमने बना लिए उसके समोसे। तो सेम ही आटा है, यहाँ मैंने उसको बेल लिया है और कट्स लगा लिए हैं और डिफरेंट टाइप के समोसे मैंने बनाने की कोशिश की है। यहाँ देखो दो मैंने स्ट्राइप्स कट किए हैं। बॉइल्ड आलू रखे थे, उसका हमने आलू का मिक्सचर बना लिया समोसे वाला और बस इसको ऐसे रैप कर दिया। थोड़ा सा डिफरेंट स्टाइल दे दिया अपने समोसे को और मैंने काफी सारे टाइप के काफी नए नए स्टाइल के ट्राई किए समोसे। मतलब जो मेरे दिल में आया ना, जो कलाकारी जो क्रिएटिविटी मन में आई, बस मैंने वही समोसा बना दिया। और थोड़े से मैंने जो ओरिजिनल शेप होती है उनकी वो वाले समोसे भी बनाए, बट उनका साइज थोड़ा छोटा रखा क्योंकि मेरे घर में सबको पूरा समोसा ना बहुत हैवी लगता है। तो छोटा सा बना लिया, शाम को इवनिंग स्नैक्स में चाय के साथ हम खा सकते हैं। तो मेरे छोटू छोटू से क्यूटी पाई से समोसे रेडी थे। तो आप भी जरूर ट्राई करिए और वीडियो में देख के जरूर बनाइए। और अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फिर मिलूंगी आपको नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक अपना